जय गोविंदा। हेलो फ्रेंड्स, खाना खजाना में एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ होममेड गरम मसाला सब्जी में डालने के लिए कैसा बनाते हैं। उसके लिए हमें चाहिए 20 ग्राम धनिया, 10 ग्राम हरी इलायची, 10 ग्राम जीरा, 10 ग्राम सहजीरा, 10 ग्राम बड़ी इलायची, 10 ग्राम जावित्री, 10 ग्राम दालचीनी, 10 ग्राम लवंग, 10 ग्राम सौंफ, 10 ग्राम काली मिर्च, 10 ग्राम तेज़पत्ता और हमने इसमें डालने के लिए एक जायफल लिया है, इसके टुकड़े बना लिए हैं। अब सर्वप्रथम हमें गैस पे एक पैन रखना है और गैस शुरू करना है। थोड़ा थोड़ा ही भुनना है, कोई ज़्यादा भुनना नहीं है, इसलिए हम थोड़ा गैस पैन गरम होने देते हैं। सर्वप्रथम हम डालते हैं इसमें धनिया, थोड़ा गरम करने से इसकी खुशबू भी अच्छी आती है और ये ख़राब भी नहीं होते हैं। इसके बाद में हम डालते हैं इसमें जीरा, सहजीरा, सौंफ, अब इसमें हम थोड़ा डालते तेज पत्ता, लवंग, धीमी आंच का सेकना है हमें। बाकी सब सामग्री इसमें डालना है। गैस को एकदम स्लो कर दिया है। अभी पीछे से हम डाल रहे हैं एक जायफल जो हमने बारीक टुकड़े करके रख दिए थे। थोड़ा बाद बस 2-3 मिनट थोड़ा भुनना है। भुनने से ये सब अच्छे हो जाते हैं, क्रिस्पीपन आ जाता है इसमें। अब हम गैस बंद करते हैं और इसको ठंडा होने के लिए थोड़ा छोड़ देते हैं। वाह, क्या अच्छी खुशबू आ रही है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमें बहुत सारे लाइक दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। हमारा मसाला बिल्कुल ठंडा हो गया है। हम इसे मिक्सर के पॉट में डालते हैं और मिक्सी में डाल के घुमाते हैं। ये हमारा गरम मसाला बन के तैयार हो गया है। वैसे तो बाज़ारों में बहुत प्रकार के गरम मसाला मिलते हैं, मगर घर का बनाया हुआ कुछ अलग ही लगता है। आप एक बार अवश्य बनाइएगा। अगर आपको पसंद आए तो मुझे लाइक कीजिएगा। आगे की रेसिपी लेके जल्दी आएंगे। तब तक के लिए जय गोविंदा।